तुसी देख रहे हो के टी वी नगर कीर्तन सिंघू कुंडली बार्डर तो तुरिया सीगा निहंग सिंघां दी अगवाई दे विच निशान साहब की अगवाई दे विच निहंग सिंह फौजां वल्लों पंज प्यारां दी अगवाई दे विच दर्शन करो जी कोई साडियां सारियां टीमां अगे निकल गईयां तां असीं जिहड़ा नगर कीर्तन नूं कवर नहीं कर सके दर्शन करो जी असंद हरियाणा संगत वालों हरियाणे की संगत वालों बहुत मान सम्मान भी किया गया है बाबा राजा राज सिंह जी होर जथेबंदियों के आगू जिहड़े सारे वो मौजूद ने पहला तुसी सारी झलक देख लो पहला झलक देख लो ये ट्रैक्टर जिहड़ा पहला ट्रैक्टर शंभू मोर्चे जो टप्पिया सीगा वो ट्रैक्टर गुरदीप सिंह होना दा वो इस वक्त वापसी ते भी इत्थे मौजूद हैगा पंज प्यारे साहिबान पंज निशानची साहिबान ट्रैक्टर ट्रालियां दे उत्ते सिख योध्या दियां सिख जरनैलां दियां सिख नायकां दियां लगियां होईयां तस्वीरां जिहड़ियां वो माण सन्मान जिहड़ा पालकी साहब सच्चे पातशाह श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज का प्रकाश जिहड़ा वो पालकी साहब दे विच कीता होया निहंग सिंह फौजां जिहड़ियां ने जिहड़ियां किसान संघर्ष की ढाल बन के खलोतियां रहियां वो जिहड़ियां ये नगर कीर्तन की पूरी जिहड़ी सेवा हैगी आ सांभी होई आ उन्होंने थोड़ा दिखा दिओ जी काफला पिछे नूं आ ट्राली दे भी दर्शन करा दिओ बहुत सारे व्हीकल जिहड़े आ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਵਹੀਕਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵਕਤ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਵਹੀਕਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਝ ਯਾਦਗਾਰੀ ਤਸਵੀਰਾਂ ਮੋਰਚੇ ਦੀਆਂ ਔਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੰਬਾ ਕਾਫਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਇਸ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਇਆ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ 1 ਸਾਲ ਦੇ ਲਾਏ ਹੋਏ ਪੜਾਅ ਸੀਗੇ ਉਹ ਪੁੱਟੇ ਆ ਘੋੜੇ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਸਤਰ ਬਸਤਰ ਕੱਪੜੇ ਸਭ ਕੁਝ ਜਿਹੜਾ ਪੁੱਟ ਕੇ ਵਾਪਸ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਔਰ ਇਹ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਦਾ ਲੰਬਾ ਕਾਫਲਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਆਪਣੇ ਵਹੀਕਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਨੇਜੇ ਬਰਛੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਸ਼ਸਤਰ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਸਜੇ ਹੋਏ ਆ ਔਰ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਖਾਸ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਆ ਇੱਧਰ ਆ ਜਾਓ ਜੀ ਆ ਘੋੜਾ ਦਿਖਾ ਦਿਓ ਇਹ ਘੋੜਾ ਆ ਜਿਹਦੇ ਅਗਲੇ ਬੰਨੇ ਸੁਲਤਾਨ ਉਲ ਕੌਮ ਨਵਾਬ ਜੱਸਾ ਸਿੰਘ ਆਲੂਵਾਲੀਆ ਨਵਾਬ ਕਪੂਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਿੱਲੀ ਜਿੱਤਣ ਵਾਲੇ ਸੂਰਮੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹ ਲਾਈਆਂ ਗਈਆਂ ਔਰ ਇੱਧਰ ਦੀ ਆ ਜਾਓ ਜੀ ਇਹ ਇਹ ਘੋੜੇ ਦੇ ਸਾਈਡ ਤੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਫਲੈਕਸ ਬੋਰਡ ਆ ਉਹ ਫੋਟੋਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਕਢਵਾ ਕੇ ਲਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸਿੱਖ ਜਰਨੈਲਾਂ ਦੀਆਂ ਇਹ ਦਿਖਾ ਦਿਓ ਜੀ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾ ਦਿਓ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਖਾਸ ਜਿਹੜਾ ਖਿੱਚ ਦਾ ਕੇਂਦਰ ਵੀ ਰਿਹਾ ਫੌਜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਮਹਾਰਾਜਾ ਜੱਸਾ ਸਿੰਘ ਰਾਮਗੜੀਆ ਬਾਬਾ ਬਘੇਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨਵਾਬ ਕਪੂਰ ਸਿੰਘ ਜੱਸਾ ਸਿੰਘ ਆਲੂਵਾਲੀਆ ਬੋਲੇ ਸੋਹਣੇ ਹਾਲ ਦੇ ਜਕਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਲਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਔਰ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੀਆਂ ਕੁਝ ਯਾਦਗਾਰੀ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਘੋੜੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਇਸ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਖਿੱਚ ਦਾ ਕੇਂਦਰ ਹੈਗਾ ਬਹੁਤ ਲੰਬਾ ਘੋੜਾ ਆ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬੋਲੇ ਸੋਹਣੇ ਹਾਲ ਦੇ ਚਕਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਲਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਇਹ ਉਹ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜੇ 26 ਨੂੰ ਲਾਲ ਕਿਲੇ ਤੇ ਚੜ ਕੇ ਗਏ ਸੀ ਅੱਜ ਦਿੱਲੀ ਜਿੱਤ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਮਾਹੌਲ ਜੀ ਆਨੰਦ ਮੰਗਲੇ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਜੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਜੋ ਅਰਦਾਸ ਕਰਕੇ ਖਾਲਸਾ ਤੁਰਿਆ ਸੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਉਹ ਅਰਦਾਸ ਨੂੰ ਸਵੀਕਾਰ ਕਰਦੇ ਖਾਲਸੇ ਨੂੰ ਫਤਿਹ ਬਖਸ਼ੀ ਹੈ ਜੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਹੈ ਜੀ ਦੇਖੋ ਖਾਲਸਾ ਕਹੇ ਜਾਓ ਜਲਾਲ ਚਾ ਰਿਹਾ ਵਾ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਆ ਉੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਵਰਲਡ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਬੂਲ ਕੀਤਾ ਤੇ ਇਤਿਹਾਸਕ ਫਤਿਹ ਬਖਸ਼ੀ ਹੈ ਜੀ ਖਾਲਸੇ ਨੂੰ ਫਤਿਹ ਬਖਸ਼ੀ ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਰਦਾਸਾਂ ਸੀ ਉਹ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੋਈਆਂ ਸੱਚੇ ਆ ਸ਼ਹੀਦ ਨਵਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸ਼ਹੀਦ ਨਵਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਬਾ ਰਾਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸ਼ਹੀਦ ਸ਼ਹੀਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਸਿੰਘ ਲਾਡੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹ ਵੀ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਘੋੜਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਔਰ ਉਹ ਦੇਖੋ ਟਰੱਕ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘਾਂ ਦਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ 1 ਸਾਲ ਦੇ ਲਾਏ ਹੋਏ ਤੰਬੂ ਵਾਦਕ ਸੀਗੇ ਉਹ ਪੈਕ ਕਰਕੇ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਹੁਣ ਚੜ੍ਹਾਈ ਕੀਤੀ ਆ ਤਾਂ ਇੱਧਰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਨਗਾਰੇ ਵਜਾ ਰਹੇ ਵਾਹ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਨਗਾਰੇ ਵੱਜਦੇ ਆ ਨਗਾਰੇ ਵਾਲੇ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜੇ ਲਾਲ ਕਿਲੇ ਤੇ ਚੜ੍ਹੇ ਸੀ ਉਹੀ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਆ ਸਾਰੇ 26 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਲਾਲ ਕਿਲੇ 'ਚ ਭਾਸ਼ਣਾ ਪਾਉਣ ਵਾਲੇ ਸਿੰਘ ਆ ਸਾਰੇ ਪੰਥ ਅਕਾਲੀ ਬੁੱਢਾ ਦਲ ਚੱਲਦਾ ਵਹੀਰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਜੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਇਹ ਆ ਜੀ ਇੱਕ ਘੋੜਾ ਜਿਹੜੇ ਘੋੜੇ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਟਰੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਆ ਔਰ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖੁਰਲੀਆਂ ਵਗੈਰਾ ਸਭ ਕੁਝ ਲੱਦੇ ਹੋਏ ਆ ਇਹ ਆ ਮਾਹੌਲ ਦਿੱਲੀ ਵਾਲੇ ਬਾਰਡਰ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਕਾਫਲਾ ਤੁਰਿਆ ਇੱਧਰ ਵੇਖੋ ਕੇਸਰੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਲੱਗੇ ਆ ਟਰੈਕਟਰ ਟਰਾਲੀਆਂ ਉਹਦੇ ਸਭ ਕੁਝ ਜਿਹੜਾ ਲੱਦਿਆ ਹੋਇਆ ਆਓ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਚੱਲਾਂਗੇ ਆ ਇੱਧਰ ਵੀ ਮਾਰ ਦਿਓ ਜੀ ਨਿਗਾ ਹੱਥ ਹਿਲਾਉਂਦੇ ਹੋਏ
जी दुआबे वाले हो बाबा जी फुलां दी वर्खा करदे हुंदे बाबा जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह सारी चढ़दी करा लख लख बधाइयां सारी संगत नूं हरियाणे वाले बड़ा प्यार नाल स्वागत कर रहे कमाल कर दी बहुत ज्यादा हरियाणे वाले प्यार नाल बड़ी श्रद्धा नाल कीता प्यार स्वागत कीता और उन्होंने मिठाइयां लियांदियां फुल सुट्टे आ फुलां दी वर्खा कर करके जिहड़ा ओह पंजाब वाले आ हरियाणे वाले जिहड़े तो जित के आए ना दिल्ली बार्डर तों उन्होंने बहुत कमाल दे जिहड़ा तरीके दे नाल ओह मान सत्कार जिहड़ा हैगा ਉਹ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸ਼ਕਲਾ ਸ਼ਕਲਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸ਼ਕਲਾ ਵੀਰਾ ਸ਼ਕਲਾ ਤਾਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਦਿੰਦੇ ਆ ਤੇ ਇਹ ਮਾਹੌਲ ਆ ਖਾਲਸਾ ਹੀ ਜਾਓ ਜਲਾਲ ਦੂਰ ਤੱਕ ਕੈਮਰਾ ਘੁਮਾ ਦਿਓ ਸਿੰਘੂ ਕੁੰਡਲੀ ਬਾਰਡਰ ਤੋਂ ਜਿੱਤ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਰੇ ਹੋਏ ਕਿਸਾਨ ਆ ਉਹ ਇਸ ਵਕਤ ਦੇਸ਼ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਇਹ ਪਲ ਇਹ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਝਲਕਾਂ ਆ ਇਹ ਇਤਿਹਾਸਕ ਆ ਅਸੀਂ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਵਕਤ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੱਸਾਂਗੇ ਵੀ ਦਿੱਲੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿੱਤੀ ਦਿੱਲੀ ਜਿੱਤ ਕੇ ਮੁੜੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀਗੇ ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਸੰਗਤ ਖਲੋਤੀ ਆ ਸਵਾਗਤ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜੇ ਆ ਤੋਂ ਕਾਫਲੇ ਆਏ ਆ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੋਇਆ ਫੁੱਲ ਜਿਹੜੇ ਆ ਵਰਸਾਏ ਗਏ ਆ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਹੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਫਤਿਹ ਸੰਤ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਹਰਿਆਣੇ ਹਾਂਜੀ ਸੰਤ ਇਲਾਕੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹਰਿਆਣੇ ਦੀ ਸੰਗਤ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਸਤਿਕਾਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕਾਫਲੇ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਸੰਤ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਲੰਗਰ ਇੱਥੇ ਲਾਇਆ ਸੀ ਸਿਰਫ ਵੀ ਸਾਡਾ ਅੱਜ 11 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਸਵਾਰਾ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਸਾਡੀ ਸੰਗਤ ਆ ਗਈ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਮਤਲਬ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਸੀ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਡੇ ਵੀ ਪੈਰ ਇਹਨਾਂ ਤਰੀਚਾਂ ਅਸੀਂ ਤਲੀਆਂ ਰੱਖੀਏ ਇੰਨਾ ਸਾਨੂੰ ਉਤਸ਼ਾਹ ਇੰਨਾ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਵੀਰ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਹੋਰ ਵੀ ਭਾਈਚਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਸਿੱਖ ਹਰਿਆਣੇ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਨੇ ਫਿਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਭਾਈਚਾਰੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਉਹ ਸਾਡੀ ਨਾਲ ਸਪੋਰਟ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਖੜੇ ਵੀ ਨੇ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਕੋਈ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਕਤ ਆਈ ਸਾਡੇ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਸੀ ਪਲ ਨਾ ਇਹ ਪਲ ਆਹ ਸੜਕਾਂ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਕਿੰਨੇ ਸੋਚਣਾ ਸੀ ਦਿੱਲੀ ਜਿੱਤ ਕੇ ਲੱਖਾਂ ਲੋਕ ਐ ਮੁੜਨਗੇ ਅੱਜ ਸਵੇਰ ਦੇ ਚਕਾਰੇ ਹੀ ਗੂੰਜੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੋਂ ਲੱਗੇ ਆ ਸਿੰਘੂ ਕੁੰਡਲੀ ਬਾਰਡਰ ਤੋਂ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਆਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਮਠਿਆਈਆਂ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਮਠਿਆਈਆਂ ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਹਾਰ ਆ ਉਹ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਔਰ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਜਿਹੜੀ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਈ ਆ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਤੇ ਬੜਿਆਂ ਜਣਿਆਂ ਖਿੱਚੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਨਾ ਬਾਹ ਹੀ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਫੜੀ ਸੀ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਇਹ ਏਕਤਾ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਹੈ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਆਪਾਂ ਸੱਤੀ ਬਰਦਾਰੀ ਰਲ ਕੇ ਜਾਏਗੀ ਉੱਥੇ ਹੀ ਜਿੱਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਏਕਤਾ ਦੀ ਜਿੱਤ ਹੋਈ ਆ ਐਦੋਂ ਵੱਡੀ ਏਕਤਾ ਕਿਹੜੀ ਹੋਣੀ ਆ ਕਿਹੜਾ ਕੀਰ ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸਿੱਖ ਭਾਈ ਜੇ ਮਿਲਦੇ ਜਲਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਗੇ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਈ ਅਸੀਂ ਪਿਓਰ ਹਰਿਆਣਵੀ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਹਰਿਆਣਵੀ ਬੋਲੀ ਬੋਲਦੇ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹਿੰਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਮਨ 'ਚ ਐਵੇਂ ਦੀ ਹਰਿਆਣੇ ਵਾਲੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਹੋਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੇ ਲੜਾਕੇ ਜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕੱਬੇ ਜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਅਕੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ ਕਿੱਡੀ ਸੋਹਣੀ ਸਾਂਝ ਬਣੀ ਆ ਇੱਕੋ ਤੰਬੂਆਂ 'ਚ ਸੌਂਦੇ ਰਹੇ ਕਿੱਡੀ ਸੋਹਣੀ ਸਾਂਝ ਬਣੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਮਤਲਬ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਸੰਗਤ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਹਿੰਦੀ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਪੂਰੀ ਸਮਝ ਲੱਗ ਗਈ ਏ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੇ ਸਾਡੇ ਹੀ ਭਰਾ ਨੇ ਅਤੇ ਰਾਜਨੀਤੀ ਸੀ ਬਾਦਲ ਉੱਧਰ ਆਪਣੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਰਦੇ ਆ ਹਰਿਆਣੇ ਨੇ ਅੱਡ ਕਰਦੇ ਨੇ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਪਾੜ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਹਨ ਹੁਣ ਇਹ ਬਾਬਾ ਜੀ 100 ਸਾਲ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰੇਮ ਘੱਟ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਜਿੱਤ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗੂੰਜ ਆ ਉਹ ਸਦੀਆਂ ਤੱਕ ਪੈਂਦੀ ਰਹੇਗੀ ਇਸਰੇ 100 ਸਾਲ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਦੇ 100 ਸਾਲ ਤੇ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਤੇ ਮਾਰੇ ਕੀਤਾ ਨਾ ਵੀਰਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੇਰਾ ਵੱਜਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਬੜੀ ਵਡਿਆਈ ਦਿੱਤੀ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੇ ਚਲੋ ਅੱਗੇ ਲੱਗੇ ਨੇ ਅਗਵਾਈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਹਾਂ ਅਗਵਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ ਰੀੜ ਦੀ ਹੱਡੀ ਬਣੇ ਸਿੱਖ ਕਿਸਾਨ ਸੰਘਰਸ਼ ਰੀੜ ਦੀ ਹੱਡੀ ਦੇ ਫਿਰ ਬੜੇ ਸੱਚੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਸਿਰੇ ਚਾੜਿਆ ਬੜੇ ਠੰਡੇ ਸੁਭਾਅ ਨਾਲ ਕਿਉਂਕਿ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਵਿਗਾੜ ਨੂੰ ਫਿਰਦੀ ਸੀ ਇੱਕੋ ਦਮ ਵਿਗਾੜ ਨੂੰ ਫਿਰਦੀ ਸੀ ਪਰ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਹਰ ਜਿਹੜੀ ਮਨਸ਼ਾ ਹੁੰਦੀ ਕਾਮਯਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੱਤੀ ਕੋਈ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਚਾਲ ਸੀ ਕਾਮਯਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੱਤੀ ਵੀਰਿਆ ਸਾਡੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਵੀਰੇ ਵਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਵਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਹੋ ਹਾਂਜੀ ਕਰਨਾਲ ਤੋਂ ਜੀ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਰਨਾਲ ਦੇ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਪੰਜਾਬ ਜਿੱਤ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹਰਿਆਣਾ ਜਿੱਤ ਕੇ ਆਇਆ ਬਾਕੀ ਰਾਜ ਜਿੱਤ ਕੇ ਚੱਲੇ ਕਿਵੇਂ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਏ ਸਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਰਿਆਣਾ ਪੰਜਾਬ ਦੋਵੇਂ ਭਰਾ ਨੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਏ ਦੋਨੋਂ ਭਰਾ ਅੱਜ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਜਿੱਤ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਆ ਮਾਹੌਲ ਆ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਠਿਆਈਆਂ ਫੁੱਲਾਂ ਦੀ ਵਰਖਾ ਮਾਰ ਸਾਰੇ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਖਲੋਤੇ ਹੋਏ ਆ
ਵੀਰੇ 4-5 ਦਿਨ ਕਿਸੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਜਾ ਆਈਏ ਨਾ ਖਾਸ ਚ ਤੇ ਉਹ ਚੇਤਾ ਜਿਹਾ ਆਉਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਆ ਸਾਲ ਦਿੱਲੀ ਵਾਲੇ ਬਾਰਡਰਾਂ ਤੇ ਕੱਢਿਆ ਚੇਤੇ ਆਉਣਗੇ ਨਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਚੇਤੇ ਆਣਗੇ ਜੀ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਭਗ 3 ਮਹੀਨੇ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਕੱਟੇ ਹੋਏ ਆ ਤੇ ਪਿੰਡ ਤੋਂ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਆਉਂਦੀ ਸੀਗੀ 5 ਬੰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ 5 ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਉੱਥੇ ਹੀ ਰਹੇ ਆ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਾਹੌਲ ਬਣਿਆ ਆਪਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਾਂਗੇ ਤੋਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਬਾਰਡਰ ਵਾਲੇ ਉਹ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਲੋੜਵੰਦ ਆ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਬੱਚੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਛਕਾਇਆ 36 ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਭੋਜਨ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਦੇ ਲੰਗਰ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਸੰਗਤ ਹੈ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਅਜੇ ਨਾ ਜਾਓ ਬਾਕੀ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਸਾਡੀ ਸੁਣੀਏ ਹੋ ਸਕਿਆ ਤੇ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣ ਤੱਕ ਆਇਆ ਕਿ ਬਾਬੇ ਅਮਰੀਕ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਉੱਥੇ ਜਗ੍ਹਾ ਵੀ ਲੈ ਲਈ ਹੈ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵਾਸਤੇ ਜੇ ਉਹ ਸੱਚ ਹੋਇਆ ਤੇ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਹੋਰ ਜਿੱਤ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਆਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਫਤਿਹ ਦੇ ਨਾਂ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੈ ਆਪਾਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕਾ ਕਰਾਂਗੇ ਬਾਕੀ ਆਉਣ ਜਾਣ ਵਾਲੀ ਸੰਗਤ ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਿੰਧੂ ਬਾਰਡਰ ਤੋਂ ਲੰਘੇ ਕਰੇਗੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਕਾਰੇ ਬੁਲਾਉਂਦੀ ਹੀ ਜਾਏ ਕਰੇਗੀ ਇਹ ਹਰਿਆਣੇ ਵਾਲੇ ਵੀਰ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਸ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਫੁੱਲ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਫੁੱਲ ਵਰਸਾਏ ਆ ਮਠਿਆਈਆਂ ਵੰਡਾਈਆਂ ਇੱਧਰ ਵੀ ਵੇਖ ਲਓ ਮਾਹੌਲ ਵਿਖਾ ਦਿਓ ਜੀ ਬੜੇ ਜਿਹੜੇ ਤਗੜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤੇ ਆ ਵੇਖੋ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਸਮੇਤ ਉਹ ਵੇਖੀ ਭਾਊ ਆਹ ਵੇਖੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਨਿਆਣੇ ਮਠਿਆਈਆਂ ਲਿਆਂਦੀਆਂ ਫੁੱਲਾਂ ਦੀ ਵਰਖਾ ਕੀਤੀ ਆ ਇਹ ਹਰਿਆਣੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਬੜਾ ਆਓ ਭਗਤ ਕੀਤੀ ਆ ਇਹਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਵੀ ਗਿੱਧਾ ਭੰਗੜਾ ਵੀ ਉਹਦੇ ਪਾਉਂਦੇ ਡੀਜੇ ਡੂਜੇ ਲਾ ਕੇ ਇਹ ਮਾਹੌਲ ਆ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਅਸੰਦ ਜਿੱਥੋਂ ਹੁਣੇ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਉਹ ਲੰਘਿਆ ਹਰਿਆਣੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕਮਾਲ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਚੜੂਨੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈਗਾ ਉਹ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਸਿੱਖਾਂ ਵੱਲੋਂ ਬੜੀ ਸ਼ਾਨੋ ਸ਼ੌਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਪਾਣੀਪਤ ਹਾਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਚੜੂਨੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਸਿੱਖਾਂ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਲੰਗਰ ਸੇਵਾ ਜੋ ਆਪਣੇ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਯਹਾਂ ਤੇ ਲਗਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੇ ਸਭ ਕਾ ਬਾਰੇ ਮੀਡੀਆ ਵਾਲੇ ਭਾਈਓ ਭਾਈ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਰੁਕੋ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਰੁਕੋ ਭਾਈ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਰੁਕੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸਭ ਕਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਨੀਚੇ ਉਧਰ ਦੇਖੀ ਕੀ ਹਾਲ ਹੋਗਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਰੁਕ ਜਾਓ ਡਾਲਨੇ ਦੋ ਸਿਰੋਪਾ ਸ਼ਾਨੋ ਸ਼ੌਕਤ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਲੀਡਰ ਆ ਉਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਕਾਫਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਚੜੂਨੀ ਦਾ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਸਵਾਗਤ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਿਰਪਾਓ ਤੇ ਲੋਹੀ ਭੇਟ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਵਕਤ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਕਾਰ ਸੇਵਾ ਸ਼੍ਰੀ ਹਜ਼ੂਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਹੀਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਵੱਖਰੀ ਟਰਾਲੀ ਸੁੱਜ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਚੜੂਨੀ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਵਕਤ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਮਾਣ ਸਤਿਕਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਮੀਡੀਆ ਵਾਲੇ ਭਾਈਓ ਨੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਇਸ ਕੇ ਅੰਦਰ ਰੋਲ ਨਿਭਾਇਆ ਔਰ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਮੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕੀ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਕਿਰਪਾ ਰਹੀ ਹੈ ਖੁਦਾ ਔਰ ਖੁਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਾ ਇਹ ਅੰਦੋਲਨ ਦਾ ਉਹ
देखिए जो जीत है उसमें बड़ी बात यह है कि जो कारपोरेट रूपी नाग है या पूंजीवाद रूपी नाग है जो जनता को निगल रहा है उसमें जो ब्रेक लगी है उसमें जनता की सबसे बड़ी जीत है। और आगे के लिए सभी सरकारें सोच समझ के किसानों के और जनता के खिलाफ कानून बनाएंगी। एमएसपी पर कमेटी बना दी गई है, हर महीने हमारी समीक्षा उसके खिलाफ होती रहेगी और अगर कोई गड़बड़ करेंगे तो दोबारा से आंदोलन शुरू कर दिया जाएगा। अभी हमने आंदोलन स्थगित किया है, खत्म नहीं किया है। थैंक यू। देखिए जो किसानों के लिए उनके लिए 5-5 लाख रुपए सरकार ने बोला है और जो वो मुआवजा किसानों को उनको दिया जाएगा। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। गुरनाम सिंह चडूनी कुछ पसा पंजाब किसान लीडर जेड़े आओ इस वक्रे जे ट्राले दे विच शामिल हो के सज के वो किसान संघर्ष दे विच शमूलियत कर रहे हैं। तो हरियाणे ते पंजाब दे विच जिहड़ी आपसी मित्रता हैगी आ वो बहुत कमाल दी जिहड़ी इस संघर्ष दे विच बन के सामने आई है। पंजाब दे भी कुछ किसान लीडर जेड़े आ उस ट्राली दे विच मौजूद ने। शहीदों के सिर है जिन्होंने अपनी जाने कुर्बान करके करीब 750 के करीब किसान इस आंदोलन में शहीद हो चुके हैं, उन किसानों के सिर है, इस जीत का सिर है। और जो हमारी माताएं बहने हमारे युवा बुजुर्ग बच्चे सभी एक साल से ज्यादा से सड़कों में बैठे रहे, 2 डिग्री टेम्परेचर 45 डिग्री टेम्परेचर पे अंधियों में तूफानों में सड़कों में बैठे रहे, उनके सिर इस जीत का सिर आ जाता है। और साथियों सबसे बड़ी बात ये है कि 3 काले कानून वापस करवाना तो बड़ी बात नहीं है, सबसे बड़ी बात ये है कि जो पूंजीवाद आम जनता को के कारोबार को निगल रहा है उस पूंजीवाद का आपने मुंह मोड़ा है। और दुनिया के सबसे हठी प्रधानमंत्री की आपने मरोड़ निकाली है, गुरनाम सिंह चडूनी का जिहड़ा इत्थे बड़े शानो शौकत दे नाल स्वागत किया गया है। कुछ होर किसान जिहड़े हरियाणे दे आगू वो इत्थे इस व्हीकल दे विच शामिल आ। माहौल दिखा दिओ जी, किन्ना कु उत्साह हैगा लोकां दे विच। जित के जिहड़ी आई है टीम आ, जित के आया जिहड़ा काफला हैगा उहनूं मिलण दा, उहनां दा स्वागत करन दा किन्ना कु उत्साह जिहड़ा वो हरियाणे दे लोकां दे विच, खास करके असीं सिखां दी गल करिए तो उन्होंने है वो जो है जरूर दूर तक एक बार घुमा दो कैमरा। हरियाणे का टोल प्लाजा जी, ये टोल प्लाजा जिथे किसान संघर्ष जिंदाबाद की जी गलबात हो रही आ, नारे लाए जा रहे आ। हरियाणा पंजाब जिंदाबाद के नारे लाए जा रहे हैं। इधर माहौल दिखा दो जी, ये टोल प्लाजा पानीपत्ता जिथे बहुत शानो शौकत जोड़ा है इस मार्च का इस काफले का वो स्वागत किया गया है। दिल्ली जित के जोड़ा ये काफला आया उन्होंने इतने शानो शौकत के नाल जोड़ा वो स्वागत जोड़ा है वो किया गया। तो किसान संघर्ष का यह समा जो दिल्ली जित के जोड़ा ये काफला मुड़िया तो उनका कई थावां ते जोड़ा बहुत ही वो जोरदार जिहड़ा भरवां वो स्वागत है, बड़ी
जिहड़ा कि वो जोश के नाल बड़े चाह के नाल किया गया हैगा। तो हरियाणे की कोई जी सरी इतने सिख संगत आ असीं उहनां नाल गलबात करांगे। हाँ जी, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। तुहाडा नाम जरूर दसो। मेरा नाम परमिंदर सिंह जी, दशमेश अखाड़ा जथेदार, सिख फैडरेशन के मैंबर हाँ जी। असी अभी अब जित देते इन्नी खुशी मना रहे, सवेरे 10 बजे तो लैके जी हूँ तक जिनी देर पालक नहीं आती, अभी संगत के नाल खलोते हैं जी। तो बहुत ही इन्ना उत्साह अज तक किसी नहीं वेख्या, नाले 18 बारी दिल्ली जीती गई है जी। ये सुननी सी गल असी, लेकिन वीर जी असी अपनी जिंदगी का पहली बार वेख्या सरकार नूं झुकदे ते दिल्ली तक नूं जितदे होए। बोले हरियाणे दे, हरियाणे दे सिख भाईचारा जिहड़ा वो किस तरह दिल्ली जित के आए लोगों का स्वागत कर रहा है, जकारे छड्डे जा रहे ने। हरियाणा कला अंदर बढ़ता, पंजाब नु हरियाणा कला कोई अंदर बढ़ सकता कोई तैयारी है बिलकुल। हरियाणा के सिखा वालों नगर कीर्तन गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज की पालकी साहिब सुशोभित आज जे अगे निहंग सिंह फौजा पांच प्यारे के रूप के पांच निशान चीज सिंह के रूप के ओ इत्थे हाजिर हो रही ने। ए जी माहौल क्या बात है, दिल्ली जित के जड़े आए खालसे आ उन्हां दा स्वागत किस तरह होना। कई बार दिल्ली जितने वाली कौम जी अज फिर दिल्ली जित के मुड़ी आ। बाबा राजा राज सिंह जी, पंज निशान जी सिंह, बाबा जी वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। किसानां ते मजदूरां दे नाल रल के अज जिहड़ियां संगतां उह दिन उड़ीकदियां सी वी कदों जित दा दिन आऊगा, असीं स्वागत करांगे फुल्लां दे नाल। अज उह दिन आ, अज गुरु साहिब ने बहुत वड्डी कृपा कीती है। थां पर थां देखो किस तरह फुलां दी बरखा, खालसा पंथ उत्ते गुरु ग्रंथ साहिब महाराज उत्ते संगतां उत्ते किवें हरियाणे दीआं संगतां पब्बां भार होकर कर रही ने। असीं सारियां संगतां दे हरियाणे दीआं संगतां दा बहुत बहुत धन्नवाद करदे हां जी। बाबा राजा राज सिंह जिहड़े निहंग सिंह जिहड़े आ किसान मोर्चे दी रीढ़ दी हड्डी रहे आ, इह ढाल बन के जिहड़ा खलोते रहे, उत्थे कोई बाहरों हमला नहीं होण दित्ता, कोई होर अणसिखावी घटना नहीं वापरन दित्ती। बेदबी करने वाले दोषी नूं सोधन वाले बाबा नारायण सिंह जी, उन्हां दे धर्म सपत्नी बीबी जी भी इत्थे शामिल आ। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। हाँ जी, सिंह साहब जहेदार बाबा नारायण सिंह जी वालों सारी संगत नूं वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। प्रकाश लैके जिहड़ा हैगा ओह इत्थे आई आ, हरियाणे दी जिहड़ी सिख संगत आ ओह दर्शन करन दे वास्ते बड़ी उतावली सी, क्योंकि ट्रैफिक बहुत ज्यादा सी, काफिला बहुत लंबा सी, ओह दर्शनां दी जिहड़ी तांग सी, किन्ने घंटे हो गए सी तरसदियां नूं सच्चे पातशाह दे दर्शन करने आ। टोल प्लाजे दे इस वक्त जिहड़ा ओह पालकी साहिब गुरु महाराज दी पहुँच चुकी आ, निहंग सिंह जथेदार साहिबान श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज का जिहड़ा कि सरूप आ ओह इस पालकी साहिब दे विच सुशोभित आ। होर कोई सन्मानयोग शख्सियतां जिहड़ियां इत्थे पहुँचियां होईयां ते जोश जिहड़ा आ, जोश ते असीं शब्दां च बयान ही नहीं कर सकते, इन्ना जोश आ, दिल्ली जित के आए आ, कोई निक्की मोटी जंग नहीं गी। जो जोश भरावां इत्थे देखण मिला है ना, ओह साडा पूरे इंडिया च किथे नहीं है, इंडिया पूरी दुनिया च नहीं हैगा भरा जी। बस इन्ना किसान एकता जिंदाबाद, जिंदाबाद। हरियाणे वाले वेखो चिट्टियां पग्गां बन्नियां, उधर नूं आओ लै जाओ वेखो नौजवान बैठे गड्डियां दे उत्ते, ये दिल्ली जित के मुड़न वाले आ। ये जोश नूं असीं शब्दां दे विच जिहड़ा ओह बयान नहीं कर सकते, ते ये जिहड़ा माहौल भी आ, वीरे की कहना चाहुंदे, दिल्ली जित के मुड़े हो जिंदगी च ये पल असीं कदे दूरी हरी एक्सप्लेन भी नहीं कर सकते जो अज फील कर रहे हैं। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। ये पल उ समझो अज फील कर रहे हैं जिमें बाबा बघेल सिंह जी वह सिल खिच के लियाए हैं, बाबा बंदा सिंह बहादुर जी
सेम ओही अज सानू फील हो रहा अज फिर अं दिल्ली उन्होंने ही वारी सा दिल्ली जित के मुड़े हाँ गुरु महाराज की कृपा अगे अगे जा रहे हैं मगर मगर असं उन्होंने दर्शन कर रहे हैं नगर कीर्तन के दर्शन पाइए जिथे भी देखोगे ना ऐसी रौनक है कि जो किसान आंदोलन की जीत हुई है ना इससे बड़ी कोई जीत हो नहीं सकती इतो वी कोई जित नहीं हो सकती इन्ना चाया मुंडिया आ वेखो जागदिया जमीला लिखा होया और राज करेगा खालसा भीवीं सदी के महान सिख संत जरनैल सिंह जी खालसा पिंडरांवाले दी जिहड़ियां तस्वीर वह वहीकलों के उत्ते लाइया हुई इतिहास बन गया जी इतिहास भी दिल्ली जित्ती दी किवें आ ते दिल्ली जित के मुड़ी दा किवें आ। हाँ जी की हाल चाल बहुत वधिया जी बहुत वधिया जी किन्ने हो गए तुरे अं 12 बजे तो तुरे जी रात के 8 बज गए तो किस तरह का संगत का राज जोश बहुत वधिया जी बहुत वधिया जी। हाँ जी कमाला हो रही बाबे दी नानक दी जी जित के मुड़े तो कमाल ही कमाल आ अकाल ही अकाल आ ये माहौल आ दिल्ली आ जाओ जी अगे आ जाओ ओ बराता जी सबसे पहले आप पत्रकार बंधुओं को बधाई और ओ अपने गवर्नर सतपाल सिंह जी ने बता दा सिख और जाट इन्होंने सिर्फ जीत से अलावा कुछ पसंद ही नहीं है। किसान एकता किसान एकता तो जीत लेके आए हैं और सर माथे मोदी ने स्वागत किया है यहाँ पे जो भी अपने किसान भाई आए हैं क्या तुसी जेड़ा इस बार स्वागत किया ना पंजाब वाले का सारी उम्र नहीं भुल सकते फुल्लां नाल लड्डूआं नाल क्या बात है दिल लुट लिया और हम भी जो हमारे भाई है ना पंजाबी पूरी जिंदगी तक नहीं भूल सकते पंजाब हमारा बड़ा भाई है था और रहेगा कभी नहीं भूल सकते पंजाब वड्डा भाई आ ये साडे भरा ने सियासत वंडना चाहुंदी सी लीडर कहंदे सी थोड़ा आओ रौला पानी दा रौला कोई रौला नहीं सासी दे भरा आ सगे भरा आ असलियत बात बताऊं पानी पानी तो हमारे पास पहले इतना हमने कोई जरूरत नहीं टोपे के भी ये सब ये राजनीति सब सियासत है कि पानी की जरूरत है पानी तो हमने पहले इतना ज्यादा मर पाए जो प्यार बन जाए फिर पानी की फिर खून भी खून के सबसे बड़ी बात पंजाब की बात करते पानी की हमें असलियत मायने में सही पूछो तो किसी भी मेरे जितने भाईचारे खड़े आए हैं किसान है सारे मेरे को लगता किसी को पानी की जरूरत है ये सब सियासत है लीडरों को जरूरत है पानी की भी और हम पानी की बात छोड़ हम खून बांटने भी तैयार है अपने भाई के लिए भरोसा जितया यार कुछ भी हो भाई भाई कभी अलग नहीं हो सकते बापू जी की बात है बापू जी की हाल वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह हरियाणा चो हां जी हरियाणा जी बड़ा स्वागत कर रहे हो जेड़े दिल्ली जीत के मुड़े कमाल करती है जी नहीं नहीं असि कादा स्वागत करना गुरु महाराज कराम वाला है वो मालिक आप कराम वाला है गुरु गोबिंद सिंह जी इतिहास आप दे आप नु दोहरांदा पिया है हां जी इतिहास सारा दोहरांदा पिया इतिहास उत्ते चलदा पिया हुन काम गुरु महाराज जी दे नाल गुरु महाराज दी कृपा होई है कृपा होई है ओदी कृपा दे बगैर तो कुछ हो नहीं सकता कृपा के बगैर कुछ नहीं हो सकता हाँ जी जे कृपा हो फिर दिल्ली भी बिल्ली लगती है दिल्ली भी नेड़े लगती है महापुरुषों की गड्डिया होर भी किला अगे पालकी साहब अगे चले गई आपां उन्दे जरूर दर्शन कराने से संगत को तो आ जाओ जी अगे जिहड़ा टोल प्लाजा के उत्ते हरियाणा के बहुत शानदार स्वागत जिहड़ा हैगा नगर कीर्तन का जिहड़ा हैगा किया जा रहा है दिल्ली जित के मुड़े निहंग सिंह वेखो इन्हां दे चेहरे वेखो इन्हों का हौसला देखो इन्हों का जोश देखो ये इतिहास जिहड़ा हैगा वो रचिया गया भी किसानों ने हरियाणा ने पंजाब ने किड्डे सोहने तरीके नाल आपसी एकता लैके और संघर्ष नूं कामयाब किया गुरबाणी इत्थे लगी हुई आ और संगत जिहड़ी दर्शन कर रही है दर्शन करावांगे असीं तुहानूं नगर कीर्तन दे किस तरह दा माहौल आ करो
नगर कीर्तन के दर्शन जोड़े है तुम्हें करवाए जा रहे हैं। पालकी साहब के नहंग सिंह फौजा मौजूद ने। बाबा जी वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी का साहब जी फतेह। दिल्ली जित के फौज मुड़ी है कि इसने देना गल गल थो पता ही है भी अच्छा साल मगरों भर चले ने जो महाराजा पातशाह ने मोर्चे फतेह किए आ जो भी अज सरकार की तौर से गोडा किला कढ के खालसा तुरया अज फतेह दिवस मना रहा खालसा सारा संसार वर्ल्ड देख रहा यदा मतलब यह भी साल के होना भी सारा परमेश्वर जो मूहे गुरद्वारा साहब भी बना रहे उत्ते आने सरकार आने नसल आने पीढ़ियाँ देखनगियाँ भी ये संघू मोर्चा उही संघू बार्डर उही है जिथे मातरी जी भी निक सिंह ने मातरी जी भी मोर्चा फतेह किया मोर्चा फतेह करके मातरी जी गुरद्वारा साहब बनाया लंगर चलाए आने सरकार तलवार वो सिर पर लटकी दी रहेगी ये महाराज का हुक्म है। दूसरी गल बहुत वधिया धन धन गुरु नानक देव पातशाह हाजर नाज गुरु गोबिंद सिंह महाराज वा गुरु नानक गुरु ग्रंथ पातशाह जी हाजर ना गुरु गुरु नानक देव पातशाह आज गुरु महाराज जी पंजा पातशाह जी गवाही गुरु महाराज सत्र साह हेठ ये जो लंगर कीर्तन जा रहा जो कि बुढ़ा दल से तारा दल दौजा जा रही 96 गुरु बुढ़ा दल भी नाल है जहदर बाबा कलविंद जहदर बाबा चढ़ सिंह अरबा खरबा कलविंदर सिंह जहदर तारा दल तो मातरी जी भी जिन्हें तारा दल मिसल ने सारिया चल रही ने मोर्चा फतेह घर गुजा रहे हैं। चार पड़ा राह रखे आ पहला पड़ा करनाल का दूजा फतेहगढ़ साहब तीजा मातरी जी लुधियाने का ये गुरु महाराज बाद चढ़ के सिख संत का बहुत जोर जलादा ये बहुत बड़ा परमेश्वर की चढ़दे कल जित प्राप्त हुई आ ये सारे के सिर पर सेड़िया अज पंथ दिया चढ़दिया कलां पंथ घर जित के जा रहा यह सरकार हरा के जा रहा बड़ी कृपा होगी वाहिगुरु जी का खालसा। निहंग सिंह का बहुत बड़ा योगदान है दर्शन करा दो संगत जी वो बहुत तंग सी बड़े कई घंटों की खलोती हुई है और नगर कीर्तन के दर्शन करने वास्ते और नगर कीर्तन जोड़ा दिल्ली जित के आया और नगर क्या देखो निके निके न्याणे लेंदे आ इन्हों सिर जुड़े आ रुमाल पाए हुए आ ऊड़ा भी सामना जूड़ा भी सामना कि सोहना माहौल आ हरियाणे के सिख हरियाणे के जोड़े किसान आ दर्शन कर जोड़ा वो बड़े उतावले से पातशाह दी पालकी आई आ श्री गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज के जोड़ा कि नतमस्तक हो गए दर्शन करके जोड़ा वो अपना जोड़ा कि जीवन सफला कर रहे हैं। दिल्ली जित के मुड़िया काफिला जोड़ा है निशान साहब आ गए दर्शन कराओ जी निशाना के दर्शन करा दो पंथ के निशान है जोड़े सदा झूलते रहने आ निशान साहब जोड़े आ इस वक्त लेंदे गए दर्शन कराओ जी जरूर संगत जोड़ा पालकी साहब नतमस्तक हो रही है और पंथ के जोड़े निशान है क्योंकि काफिला बहुत लंबा बेशक सीधे तौर पर 400 किलोमीटर तो उत्ते बनता पर 12 बजे दिल्ली तो तुरे तो अजे 8 बज गए अरे किलोमीटर जोड़ा इन का वो 100-150 नहीं होगा तो इन्ना संगत के उत्साह आ खासकर इस टोल प्लाजे के उत्ते पानीपत करनाल का जो टोल प्लाजा हरियाणे की संगत में बहुत उत्सुकता सी कई घंटों तो सच्चे पातशाह जी के दर्शन करने वास्ते संगत खलोतियां हुई सी बेशक संगत की गिनती बड़ी वड्डी होने करके रस्ते च कई थावां ते पड़ा होने करके वो समा लग गया तो देखो पंज प्यारे साहब आण नूं सरोपाओ की बख्शिश मान सत्कार जिहड़ा हरियाणे की संगत वालों किया जा रहा बहुत उत्साह हरियाणे की संगत दे विच बड़ा उत्साह है। दिल्ली फतेह तो बाद जो मान सत्कार इस वक्त खालसाई फौजां नूं इत्थे दिता जा रहा उन्हूं भी असीं शब्दां च बयान नहीं कर सकते हरियाणे की संगत वालों जिहड़ा मान सत्कार दिता जा रहा यो गुरु की फौजा निहंग सिंह वो फौजा जिन्हां ने किसान संघर्ष के रीढ़ की हड्डी वाला रोल अदा किया रीढ़ की हड्डी जे एक मणके की एक नस भी बैठ जाए तो जरा बंदा चल नहीं सकता किसान संघर्ष के जे ये ना होंगे तो हूँ जो संघिया की भीड़ सी भाजपा की भीड़ वो कदों की किसानों खदेड़ दें नत्ती हमला होया उ बेदबी करवाई गई की कुछ कराया गया पर निहंग सिंह मौजूद सी किसान संघर्ष है जोड़ा वो नेपरे जोड़े प्रशादे की जी सेवा हैगी की जा रही है। पंज प्यारे साहबान पंज निशानची साहबान श्री गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज का स्वरूप इतने मौजूद आ तुसी देख रहे हो जी पानीपत टोल प्लाजा जिथे दर्शन है गया वो संगत
गुरु के पांच प्यारे साहबान के पांच निशान जी साहबान कर रही है। तो साढ़े नाल ना इतने दिल्ली जिहड़े स्टेज के लागे सेवा कर दी टीम वो सारी मौजूद आ। उन्होंने पूछना तुसी एक साल इन्हां नंगा सिंह दे लागे रहे और सरकार ने बहुत कोशिश की भी ए और किसान लीडर भी कमजोर दिल कहते हैं निशान साहब ला लो कहते बड़ा कुछ होया। तो अज तुसी किवें महसूस करते हो ये संगत नूं अठ अठ घंटे हो गए दर्शन करने वास्ते गुरु पातशाह दे सरूप दे दर्शन करने आ इन्नी तांग सी दर्शनों की। हाँ जी असी बड़ा माण महसूस करते हैं कि असी वो सिख कौम के वारिस हाँ जिन्हों इन्ना माण सत्कार मिलता पिया इतने तो साडे निहंग सिंह जथेबंदियां ने साडी बड़ी सपोर्ट की है तो असी साडे अंग संघ रहे उत्थे बॉर्डर से ते सारे सन्मान योग ने साडी किसान जथेबंदियां साडी निहंग जथेबंदियां तो सानू माण है सानू फकर है तो इस चीज़ में ही बार बार जयकारे लाने नू दिल करता वा बोले सो निहाल सत श्री अकाल सोने हाल के जकारे लग रहे हैं गुरु पातशाह के पंच पंच पंथ के पंच प्यारे साहबान निशान जी साहबान और श्रोमणी अकाली दल अमृतसर तो भाई जसकरण सिंह कान सिंह वाला वीर गुरदीप सिंह जिहड़ी पहली ट्राली शंभू बार्डर तोड़ के जिहड़ा वो पिछले साल वो दिल्ली बार्डर नूं गई सी वो गुरदीप सिंह भी इत्थे मौजूद आ। उन्होंने ट्रैक्टर इस बार फिर जिहड़ा वो हाजिरी भर रहा और ट्रैक्टर के उत्ते लगी फोटो 20वीं सदी के महान योधे संत जरनैल सिंह गुरु दशमेश पातशाह के प्यारे वो तस्वीर ने बड़िया के जिहड़े कालजे मचाए आज भी तस्वीर लगी आ सारे किलों से लगिया हुई। असं भाई जसकरण सिंह जिहड़े जरूर दो मिनट गलबात करांगे। वाहेगुरु जी का खालसा के टी वी भाई जसवीर सिंह जी पंथ की तुम बड़ी सेवा की है सब तो पहला क्या पंथ आप जी ने आप जी के परिवार को चढ़ती कला च रखे तुम जी लड़ाई दे हिस्सा पाया वो अगे सिर झुकता है। मोदी ने जोड़े तीन काले कानून लागू किए थे जी असी नहीं सी मंगे ये पंथ के सहयोग के नाल कौम के सहयोग के नाल निहंगा सिंघां दे सहयोग के नाल सारे अमरीका कनेडा जर्मन फ्रांस सोशल मीडिया प्रिंट मीडिया के नाल के असी जित जी प्राप्त की है। मैं तेन मैनू जन याद आ कि जो 26 जनवरी आए थे 27 आए थे सब तो पहला ट्रैक्टर लेके असी दाखिल होए कितने दिल्ली के दाखिल होए सारे तोड़ के सानू केजरीवाल ने गिरफ्तार कर लिया तो रखा कितने हरिनगर दे कितने वो अज उ माहौल है पर असी एक जी फतेह पा ली है। पर मैं तुहानू यह कहना चाहना है अगे जा के एक स्टिकर लगे है उन्होंने कहा दिल्ली तो जित के आया नू जी आया कहिंदा अगे जंग लड़नी बाकी है योधियो ये जंग हजे लड़नी बाकी है ये संत जरनैल सिंह जी खालसा पिंडरांवाले 20वीं सदी के महान जरनैल उन्होंने जिहड़ा जोश भरिया है तो अज असी सारे ये लड़ाई लड़ रहे हैं तो ये असी जित प्राप्त की है। हुण असी करनाल विश्राम करांगे थोनू पता ही है तो कल नू असी जाके फतेहगढ़ साहब विश्राम करांगे उस तो बाद भाई जसवीर सिंह जी असी विश्राम लौडूवाल करांगे उदू जिहड़ा 14 तरीक का विश्राम है असी करतारपुर साहब करांगे 15 नू अकाल तख्त ते कर आपां करके आपां लड़ाई लड़ांगे। हुण मैं अपील करना चाहुंदा कि आपां नू सारे नू हरियाणा पंजाब सारे नू इकट्ठा रहना कि अज जिहड़ा साडे नाल होया है सानू सियासत ने कानून ते कब्जा करके साडा दरबार साहब ढाता सियासत ने कानून ते कब्जा करके साडे तीन काले कानून लागू करते सियासत ने कानून ते कब्जा करके साडे तीन काले कानून ला के साडे 500-600 तो वध किसानां दीआं जानां लै लईआं सियासत ने ही कानून ते कब्जा करके सुप्रीम कोर्ट तो कम लैके कि बाबरी मस्जिद ढाती आ सियासत ने कानून तो कब्जा लेके सानू इन्ना चिर रोलिया असी अपनी यूनिटी ना गुरु ग्रंथ साहब करके बाबा नानक करके जित जित्ती है। जे सियासत ने कानून तो कब्जा करके किया हुण मीरी पीरी के सिद्धांत के मुताबिक जिहड़ा 1608 च निशान साहब 6वें पातशाह ने ना मीरी ते पीरी हुण सानू मीरी पीरी दे लड़ाई लड़के पंजाब दे उत्ते अपना राज करना चाहिए तां जो जिहड़ियां बाकियां मंगां उस नू आपां सिरे ला सकीए। बहुत सारिया मंगा वो किसानी संघर्ष दियां ने और जे असी जिहड़ा पंथ इस वक्त इसे मौजूद है और पंथ दियां बड़े वड्डे वड्डे मसले पाए अजे जिहड़ी सरकार तो किसानां दा मसला हल कराया बहुत सारे जिहड़े वो हीरियां वर्गे बंदी सिख जिहड़े अजे जेलां दे विच कैद आ बहुत सारिया मंगा जिहड़ियां एक पासे भारतीय हुकूमत दा जुल्म है हरियाणे दी सिख संगत वल्लों
घंटिया तो असं पहला भी गलबात करते कई घंटे तो जी सिख संगत हरियाणे की इतने उड़ीक रही थी कि असी गुरु पातशाह जोड़ा है वो पालकी साहब के दर्शन करिए। देखो निके निके बच्चों धियां पुतों लैके हरियाणे की संगत इतने पहुंची हुई है तो किसान संघर्ष ने इन्ना किता कराता भी हरियाणे के पंजाब इन्ना क नेड़े करता भी दिल्ली सुपने भी इन्हों दूर नहीं कर सकती जी सीधी गल आई मोह प्यार आ आपसी जी एकता आ यही जी जित प्रतीक बनी आ पालकी साहब के तुम असं दर्शन जोड़े है वो करवा रहे हैं सच्चे पातशाह का स्वरूप जोड़ा इस पालकी साहब के सोहने पछाके सुंदर पछाके जोड़ा सुभायमान किया गया दुनिया के राजे राजन के राज महाराजन के महाराजा सो राज छोड़ा और दूजा कौन ध्याई है सच्चे पातशाह का स्वरूप जोड़ा सिख जिथे भी जान वो सच्चे पातशाह का स्वरूप ले आते हैं पंथ के निशान उच्चे होंगे सिख रेजीमेंट जी भारतीय फौज ने सिखा वास्ते बनाई आ जो जाती है स्वरूप नाल ले जाती पंथ के निशान उच्चे ले जाती है। अगे दर्शन करा दो जी तो हरियाणे की संगत वालों जोड़ा किए गए प्रबंध वो पानीपत टोल प्लाजा के उत्ते असं तुम्हें दिखा रहे हैं इस वक्त किसानी संघर्ष दिल्ली फतेह करके मुड़िया होया जिहड़ा काफला आ उन्हां दी जिहड़ी सेवा वो हरियाणे की संगत वालों बड़ी निम्रता ते बड़े उत्साह दे नाल बड़े प्यार दे नाल जिहड़ा की जा रही आ गुरु की लाडलियां फौजां जिहड़ियां किसान संघर्ष की रीढ़ की हड्डी रहीआं जिन्हां ने किसी मैली अख दे नाल किसान संघर्ष वल वेखण नहीं दिता जिन्हां ने किसी बेअदबी नहीं करन दित्ती जिन्हां ने उत्थे गुंडे जिहड़ी संघियां की भीड़ आई सी उन्हां नूं इक्कीआं दी कत्ती मोड़ी ये निहंग सिंघां दा जिहड़ा योगदान आ बहुत ज़्यादा आ तां हरियाणे की संगत बड़ा मान सत्कार जिहड़ा वो कर रही आ और इधर होर संगतां वास्ते भी जिहड़ा कई तरह के प्रबंध वगैरह है जो किए गए तो हरियाणे की संगत वालों जोड़ा वो असी प्रबंध तुम्हें दिखा रहे हैं पालकी साहब है पंज जिहड़ा के निशानची साहबान पंज प्यारे साहबान तो सारे ही जिहड़ियां फौजां हैगियां वो इत्थे मौजूद ने और हरियाणे के जिहड़े नौजवान हैगे आ भज भज के बड़े उत्साह दे नाल चाह दे नाल वो पंथ की जिहड़ी आ सेवा और जिहड़ी दिल्ली तो मुड़ी संगत है उन्हां दी सेवा जिहड़ी आ उह कर रहे आ। हाँ जी वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी वाहिगुरू जी की फतेह जी। असं मैं देखता भी कहते बहुत घंटे हो गए पांच छे घंटे तो संगत को हजारों की गिनती खलोते हो गए भी सच्चे पातशाह के दर्शन यह तो इंतजार जोड़ा इंतजार है बहुत वधिया इंतजार है जी ऐसी वैसी गल नहीं है चढ़ती कला हुई है एक खालसी जित हुई है और यह इंतजार करना ही है करना ये वही गल नहीं है नैशनल हाईवे इतिहास के लिखा जाएगा भी दिल्ली जित के इतों फौजा जिंदगी भर याद किया जाएगा जी एक मिसाल बन जाएगी मिसाल बन जाएगी तो नाम है अतिंद्रपाल सिंह नाम जी जी तो यह जो अच्छ समा है जिंदगी कहते पहला आया ना जी ना मतलब भी नहीं जी यहोजा समा बस 350 साल जो तो गुरु ग्रंथ साहब जी का आया ही ना उदो एक एवं हजूम से हाँ जी जरूर हुई सी महसूस होंगे सारा माहौल मैं ना जी बस पूछो कुछ ना मतलब है ही नहीं इस तो उत्ते कुछ है ही नहीं इस तो उत्ते दुनिया खत्म है इस तो उत्ते दुनिया खत्म सच्चे पातशाह दे स्वरूप दे दर्शन कीते पालकी हाँ जी हाँ जी जरूर मत्था टेकया सवेर दे इत्थे आपां लंगर लाए हन जिन्नियां संगत आईयां ने सारयां नूं धक्के नाल लंगर खवाया जिन्हों नहीं भी लोड़ उन्हों भी दिता भी राह च खा लिया जा के खालसा ही जाओ जला लिया निहंग सिंह फौजां डटियां होईयां पंथ दे निशान आ निहंग सिंह आ सारी जिहड़ी संगत जिदा हरियाणे दे विच सिखां दी गिनती थोड़ी घट आ निहंग सिंह भी फौजां इधर थोड़ा घट आउंदियां तां इह माहौल वेख के लोकां च किन्ना गुस्सा आया मैं ना हिंदू लोग सगो ज्यादा खुश ने गड्डिया लंघते जाते हैं आंदे ने तुहाडी जित होई है सानू खुशी है आंदे ने सानू खुशी तुसीं साडे करके लड़े गल्लां आके गए ने सानू ते जिहड़े इत्थों दे लोकल वसनीक ने उह आंदे ने वी इह तुहाडा कर्ज किवें उतारांगे अज खुद मैनू एक बंदे ने गल आखी आंदे ने वी असीं तुहाडा कर्ज किवें उतारांगे वी जिहड़ी तुसीं इन्नी सेवा करदे हो इह तुहाडा किवें कर्ज उतारी है ਤਾਨੂੰ ਜਾਪਦਾ ਵੀ ਲੜਨ ਦਾ ਵੱਲ ਵੀ ਸਿਖਾਤਾ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਐ ਲੜੀਦਾ ਨਿਸ਼ਚਾ ਕਰਕੇ ਭੱਜੀਦਾ ਨਹੀਂ ਹਾਂਜੀ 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 ਜ਼ਰੂਰ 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 ਇਹ ਤੇ ਲੜਨਾ ਸਿਖਾਤਾ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਤਾਂ ਉਹ ਅਸੀਂ ਫੇਰ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਲੈ ਚੱਲਾਂਗੇ ਉਧਰ ਨਾ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਕਾਫਲੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਉਹ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਤੋਂ ਆਏ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਥੋੜੀ ਜੀ ਝਲਕ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਲੱਖਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਜਾਣੇ ਆ ਅੱਜ ਔਰ ਇਹ ਟਰਾਲੀਆਂ ਵੇਖੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ट्रालियां दे विच समान लद्दिया होया अरदास बेनती कर रहे सतनाम वाहिगुरू का जाप जिहड़ा हैगा वो कीता जा रहा संगत वल्लों जपो सतनाम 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 जी वाहेगुरु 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 जी जपो सतनाम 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 जी वाहे गुरु
वाहेगुरु जी। जप सतनाम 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 जी, वाहेगुरु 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 जी। जप सतनाम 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 जी, वाहेगुरु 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 जी। बड़े तुसी कई घंटों तक खलोते होवोगे, सच्चे पातशाह दा गुरबाणी दा फरमान है, मेरा मन लोचा गुर दर्शन ताई, बिलप करे चा तरक्की न्याई, दर्शन कीते सच्चे पातशाह दे स्वरूप। बिल्कुल जी बिल्कुल भाजी, ए अकाल पुरख दी जित है, अकाल पुरख दी जित है, अकाल पुरख दी जित जी हुई आ। इधर दिखा दौ जी पालकी साहब श्री गुरु ग्रंथ साहब जी की एक होर जी है, क्योंकि सिंघू कुंडली बार्डर से निहंग सिंह के जोड़े कई दल पंथ है वो मौजूद सके, बुढ़ा दल से, तरना दल से, होर से जोड़ा 96 करोड़ी से अरबा खरबा से, वो सारिया वक्रिया वक्रिया पालकी साहबान जड़िया है, वो भी अज इस काफले के जड़िया वो आ रही ने। और हरियाणे की संगत जी बड़े उत्साह के नाल, बड़ी श्रद्धा के नाल, बड़ी तांग के नाल जो कई घंटों तो उड़ीक कर रही थी भी कदों सच्चे पातशाह के सरूप आवगे, कदों निहंग सिंह फौजा आनगियां, असी दर्शन करांगे। हुण जिहड़ा बड़े चाह के उत्साह के नाल सत्कार के नाल प्यार के नाल सच्चे पातशाह की जिहड़ी पालकी साहब के जिहड़े दर्शन जिहड़े आ कीते जा रहे। फौज मुड़ी आ, पंथ खालसा कहते खाली हाथ नहीं मुड़िया, वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी की फतेह। की नाम है तुहाडा? लखविंदर सिंह जी। लखविंदर सिंह जी दिल्ली जित के फौजा मुड़िया, किन्ना गुस्सा आया संगत दे, चढ़दी कला बाबा दी कृपा हो गई महाराज दी, महाराज ने कृपा कराणी सी, कृपा हो गई। एक गल हो रही, निहंग सिंह दे सदके सब कुछ होया, सब संगत ने सहयोग दिता। अगर निहंग सिंह दे रोल नूं तुसी किवें देखदे हो, किसान संघर्ष दे विच किसान संघर्ष विच निहंग सिंह दा वी बहुत वड्डा रोल हैगा, क्योंकि हर कोई गल हर कोई जित नच के नहीं जीती जा सकती, जंग वास्ते एक रणनीति होनी चाहिए, राजनीति होनी चाहिए, राजनीति बाबा मान सिंह जी सब तो अगे पड़ा रखे जी बाबा जी ने, तो बाबा जी के बोल सब कुछ हैगा, राजनीति हैगी है, तो बाबा जी के हाथ सब कुछ हैगा, एक अकाल पुरख की मेहर हैगी, गुरु संघ गुरु पातशाह अंग संघ आए ने, लाडलियां फौजा गुरु पातशाह लाज रखते हैं चरणा नू पावे। हाँ जी, तुम की कहना चाहते अज के सोहने मौके पर? असं यही इस सोहने मुकते ही कहना चाहते, सारी सिख कौम असी वधाई देना चाहते हाँ, एक किसानों की वो जित हुई है जी, असी दुनिया असं सुनते आए स कि सिंह ने दिल्ली जीती है, 17 बारी दिल्ली जीती सी, 18 बारी सी हुण कहांगे जीती गई है दिल्ली, क्योंकि यह सारी किसानों का सारी सिख कौम की अरदास सी कि उदों तक असं पिछे नहीं हटना जिन्हें चाहे कानून वापस नहीं होणगे। तो सच्चे पातशाह ने पहला गुरु नानक देव जी ने सुनी, इस बार धन गुरु तेग बहादुर महाराज ने आप कृपा की, सच्चे पातशाह ने गुरु तेग बहादुर जी शहीदी दिहाड़े से यह शहीदी जोड़े दिहाड़ा आया गुरु प्यारे हो अरदास साड़ी प्रवान हुई। असी सारी सिख कौम वधाई देना चाहते हैं, सिख यूथ फैडरेशन पानीपत वालों भी, जिन्नी भी समूह संगत है पानीपति धार्मिक सभा सोसायटी वालों, मैं सारी सिख कौम वधाई दे पात्र मानना हाँ, पठानकोट धन्यवाद करना धन श्री गुरु ग्रंथ साहब महाराज का, जिन्होंने पार रहमत कृपा करके ये जित सानू हासिल प्राप्त करवाई है जी। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। परिवार समेत जिहड़ा है पानीपत की संगत आई, हाँ जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। किन्ने घंटे हो गए संगत जी गुरु महाराज रूप उड़ीकदे आ, सवेरे 11 बजे भी जी खड़े आ, उत्सुकता सी भी आउणगे दर्शन करन, मन इन्ना चाह सी, बहुत ज्यादा मन चाह सी कि महाराज संगत शुक्र है अपने घर वापस जा रही है, शुकराना महाराज का कोटानकोट शुकराना गुरु रामदास जी करने, असं एक साल तो जेडे वीर अपने घर तो बेकार होकर इतने बैठे सन, अपने बच्चों तो दूर अपने दुख सुख तो दूर बैठे सन, महाराज का शुकराना करनी कि ये साड़ी सिखा की जड़ जित है, बड़ी वीड्डी जित है,
असि महाराज कहने हरियाणे जिस तरह सिखा की गिनती थोड़ी जी घट आंब नो उदा बड़ी बख्शिश है चढ़ती चढ़ती कला सिंह तो हूँ जोड़ा गैर सिख आ उन्होंने उत्ते प्रभाव होर भी सोहना पेगा उन्होंने पता लगेगा भी ये कौम एकता चाहिए ने सारे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सारे कौम एकता चाहिए ने इन्होंने समय बताया सब एक सानू जते जे वे वे पार्टियां ने उन्होंने ही सानू पाड़िया होया भी अलग अलग किया होया पर हूँ सब नू पता लग गया कि सिख जड़े ना वो सब दे साथ देंदे है हर खुशी गमी सब दे साथ देंदे है लोग जागरूक रहेंगे भी सरकार कोई अपने पुठे काम कर नहीं ना फिर सड़क हाँ जी बिल्कुल महाराज जी बहुत कृपा हुई है बड़ी जागरूकता आई है इतों के तुम वेखोगे साढ़े हरियाणा के जोड़े है हरियाणवे लोग उन्होंने मन बहुत चा उदम है वो सवेर इतने भंगड़े पा रहे थे नच रहे थे डांस कर रहे भी उन्होंने मन बहुत चाव सगा वो आते सी हूँ एक होया सू हम पता लगे भी सिखा दे भी व्यवहार का सब सू गलत पहले पढ़ाया जाता स हाँ जी हूँ वेख्या भी सिख होंगे कौन है पंजाब की है वह नहीं पंजाब जो उड़ता पंजाब बालीवुड वाले ने विखाया से यह पंजाब आ जोड़े वेखो गुरु के सूरमे सिख जोड़े आ गुरु महाराज की छत्रछाया हेठ उत्थे एक साल डटे रहे सच्चे पातशाह की बख्शिश नाल इन्होंने बड़िया सख्त ड्यूटियां निभाइया हालांकि किसानों के टेंटा के गीजर भी सी हीटर भी सी एसी भी सी पर हाड़ स्याल वो देसी जी कनातों जी सुते आ गुरु की जी लो फौज आ जी सब तो आखिरी जी आँदी वो डेडलाइन बिल्कुल जी उत्थे डटन वाली फौज आ एक पासे दिल्ली पुलिस के जोड़े बैरीकेड से एक पासे निहंग सिंह के बैरीकेड से कई बार उन्होंने किसान संघर्ष चुटलाउण दी किसान संघर्ष उठाउण दी पाड़न दी कमजोर करने की कोशिश की हमले किए पर पता सी अगले पासे डटे हुए शस्त्रधारी सूरमे तो वो फेल हो जाते रहे ये माहौल है जी पानीपत वाले ढोल पलाजदा हाँ जी तुम की कहना चाहते हो जी अब इस माहौल से बहुत अच्छा लग्या जी अब किसानों की किसानी संघर्ष की जी जित हुई है सारी सारी कौम मिल के सारे की एकता करके ही संघर्ष अज सिरे चढ़िया है बहुत बहुत बधाई पूरी सिख कौम पूरी मानवता बहुत बहुत बधाई जी तुम की कहना चाहते हो तुहाडा नाम असी मेरा नाम है सरदार सतनाम सिंह वडैज हाँ जी मैं गुरु ग्रंथ साहब जी का धन धन कोट कोट शुकराना करना वा जिदी बदौलत असी जंग जीते हैं गुरु नानक देव जी के बहुत साढ़े से कृपा की है असी 100 साल आने वाली नस्लों जिता दिता है कि असी साड़ी कौम के बहुत तगड़ा जज्बा है अगर एक हो जाए तो कुछ भी कर सकते हैं एक हो जाए कौम जज्बा बहुत है बच्चे भी मौजूद है हाँ जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह की नाम है तुहाडा सरनदीप कौर सरनदीप कौर जी ये दसो भी आ माहौल जिहड़ा वेख रहे हो किदां फील हो रहा बहुत अच्छा फील हो रहा है साल हो गया असी बैठे नू अपने हक लिए लड़ रहे सी बट हिम्मत नहीं आ रही उन्होंने हाँ जी अच्छा तुसी ऐ दसो तुसी किसान संघर्ष नू सपोर्ट कीती सी हाँ जी हाँ जी किवें कीती सी ਹੁਣ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸੋਗੇ ਵੀ ਜਿੱਤ ਕੇ ਗਏ ਆ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਸੀਗੇ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਾਂਗੀ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦੋ ਹੀ ਨੇ ਸਾਡੀ ਕਲਾਸ 'ਚ ਪੰਜਾਬੀ ਬਹੁਤ ਰੇਅਰ ਨੇ ਸਾਡੇ ਸਕੂਲ 'ਚ ਬਟ ਦੱਸਾਂਗੀ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸਭ ਨੂੰ ਕੀ ਮਤਲਬ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮਾਹੌਲ ਦੇਖਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਸੀਗਾ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ ਵੇਖਿਆ ਹੋਇਆ ਬਟ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਜੇ ਮੈਂ ਇੰਜ ਪੁੱਛਾਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਆਇਆ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਜਿੱਤ ਕੇ ਆਇਆ ਤਾਂ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਖਾਸ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਅਟਰੈਕਟਿਵ ਜੀ ਲੱਗੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਖਾਸ ਲੱਗੀ ਇੱਥੇ मतलब इन्हों के चेहर च खुशी बहुत आ जिदा पहला उदासी सी बट मतलब एक अंदरों इन्हों ने दिखाई नहीं अपनी उदासी हाँ जी हाँ जी हाँ जी मतलब अंदरों अंदरों आसी थोड़े बट बाहरों इन्हों ने खुशी सी बाहरों मतलब इन्होंने उदासी नहीं दिखाई बट हूँ जिदा खुल के हसे ने खुल के इन्होंने सबनों दसिया तो वह मतलब ज़्यादा अच्छा लग्या हिस्टरी पढ़ते हैं दादी नानी मम्मा पापा दसते हैं भी साहबजाद ने इस तरह शहादत दी बाबा बंदा सिंह जी ने बाबा दीप सिंह जी शीश तली धर के लड़े तो जो वे हो जाएंगे आप गल याद रखा मैं भी आपकी गल भी करता भाई याद रखा ना भी हाँ असं टोल प्लाजे से नगर कीर्तन आया किसान जित के जा रहे कि वही चीज अपने हक न लड़ के गए मतलब बैठे सी एक इतिहास बनेगा एक हिस्ट्री बनेगी अर्शप्रीत कौर
ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੈ ਦੇਖੋ ਟਰਾਲੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁਝ ਲੱਦਿਆ ਹੋਇਆ 1 ਸਾਲ ਦੀਆਂ ਜੇ ਅਸੀਂ ਘਰੇ ਹੁੰਨੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੈਰ ਵੀ ਪੱਟਦੇ ਆ ਹੋਰ ਚੱਪਲਾਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਬੈੱਡ ਤੇ ਬਹਿਣ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਜਰਾਬਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕਾਟਨ ਵਾਲੀਆਂ ਚੱਲੀਆਂ ਉਹ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਬਾਥਰੂਮ 'ਚ ਹੋਰ ਚੱਪਲ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਪੱਖਾ ਚਾਹੀਦਾ ਗੀਜ਼ਰ ਪਰ ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਸੜਕ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਟਰਾਲੀਆਂ 'ਚ ਲੱਦਿਆ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਾਸ ਲੱਗਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਸਰ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਦੀ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਰਹਿਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਮੋਰਚਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਏਡਾ ਲੰਬਾ ਚੱਲਿਆ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸਿਰਫ ਉਹ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਉਹ ਹੈ ਕਿਰਪਾ ਕਿ ਏਡਾ ਲੰਬਾ ਚੱਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਲ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਨਿਸ਼ਚੈ ਦੀ ਜਿੱਤ ਹੋਈ ਮੈਂ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਪਿਛਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਯਾਦ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਵਡੇਰੇ ਗੱਡਿਆਂ ਦੇ ਸਮਾਨ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸਨ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਘਰ ਛੱਡੇ ਅੱਜ ਇੱਕ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਵਾਪਸੀ ਗਏ ਸਾਨੂੰ ਬੜੇ ਮਨ 'ਚ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿੱਤ ਮਿਲੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਪੁਰਾਣਾ ਵਿਰਸਾ ਫਿਰ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਯਾਦ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਬਈ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਗੱਡਿਆਂ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਵਿਰਸਾ ਨਾ ਭੁੱਲੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੋ ਆਪਣੇ ਵਿਰਸੇ ਨਾਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜੁੜੋ ਵਿਰਸੇ ਦੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿੱਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅੱਜ ਗੱਡਿਆਂ 'ਤੇ ਸਮਾਨ ਜਿਹੜਾ ਗਿਆ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਵਡੇਰਿਆਂ ਦੀ ਯਾਦ ਕਰਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਸ਼ਟਾਂ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ 100 ਸਾਲ ਹੈਗਾ ਪਨੀਰੀ ਨੂੰ ਇਤਿਹਾਸ ਹੀ ਬਣ ਜਾਣਾ ਇਤਿਹਾਸ ਬਣ ਜਾਣਾ 100 ਸਾਲ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਬੱਚੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਊ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਾਇਦ ਪੁਰਾਣਾ ਇਤਿਹਾਸ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਛੱਡਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਦਾਦੇ ਦੂਦੇ ਸਭ ਹੈਗਾ ਚਾਚੇ ਤਾਏ ਖਤਮ ਹੁੰਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਸਿੰਗਲ ਸਿੰਗਲ ਹੁੰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਲੋਕ ਕੋਈ ਦੱਸਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚੋਂ ਕਿਵੇਂ ਆਏ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚੋਂ ਵੀ ਆਏ ਸਾਂ ਅੱਜ ਫਿਰ ਜਿੱਤ ਕੇ ਫਿਰ ਪੰਜਾਬ ਵੱਲ ਮੁੜਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਕੋਟ ਕੋਟ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਹੈ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਵਧੀਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਰੱਖੀਏ ਅਤੇ ਮੱਤ ਬਖਸ਼ੀਏ ਰਾਜਾ ਦਾ ਹੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਪੜਦੇ ਰੱਖਦਾ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਸ਼ਰਨ 'ਚ ਆਈਏ ਤਾਂ ਸਹੀ ਹਾਂਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਮੌਕੇ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੀ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਕੋਟਾਨਕੋਟ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਟ ਆਸਰੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆਪਾਂ ਇਹ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੋਰਚਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਫਤਿਹ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਸਾਰੇ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦਾ ਭਾਈਚਾਰਾ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਹੈਗਾ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਵੀਰ ਮੀਡੀਆ ਵਾਲੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜਨ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਈ ਹੈਗੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਤੱਕ ਬਣਾਈ ਹੈ ਜੋ ਬੋਲੀਆਂ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਹਨ ਅਹੰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਨ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਵਪਾਰੀ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਏ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਛੱਤਰ ਅਧਿਕਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਹੇ ਕਿਸਾਨ ਦੀ ਅਗਰ ਥਾਲੀ 'ਚ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗਾ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਥਾਲੀ 'ਚ ਵੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗਾ ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਸੀ ਮਰੋੜ ਸੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਇਹ ਭੰਨੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰਾਂ ਦੇ ਔਰ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਲੋਕਲ ਹਰਿਆਣਾ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਬੜੀ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੋਰਚਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਅੱਜ ਫਤਿਹ ਹੋਇਆ ਔਰ ਪਾਣੀਪਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਬਨ 1 ਸਾਲ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਪਾਣੀਪਤ ਦੀ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਟੋਲ ਟੈਕਸ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਲੰਗਰ ਸੇਵਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ 24 ਘੰਟੇ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਦਾ ਵੀ ਬੜਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਜੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਲੰਗਰ ਵਿਰਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖ ਯੂਥ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਪਾਣੀਪਤ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਵੀਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕੀਮਤੀ ਸਮੇਂ ਕੱਢ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਲੰਗਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਅੱਜ ਵੀ ਉਹ ਇੱਥੇ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ ਔਰ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਅੱਗੇ ਇਹ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਅਹੰਕਾਰ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਇਹ ਦਬੇ ਕੁਚਲੇ ਹੋਏ ਨੇ ਪਰ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਾਡਾ 500 ਸਾਲ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈਗਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਐਸੀ ਇੱਕ ਕੌਮ ਮਾਰਸ਼ਲ ਕੌਮ ਖੜੀ ਕਰਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਚੁੱਕਣ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਦਮ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਹੌਸਲੇ ਬੁਲੰਦ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਜਿੱਧਰ ਵੀ ਪੈਰ ਰੱਖਿਆ ਫਤਿਹ ਕਰਕੇ ਹੀ ਲੋਟੇ ਨੇ ਔਰ ਉਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਂਦੇ ਆਇਆ ਅੱਜ ਪਾਣੀਪਤ ਇਹ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਹਜੂਮ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰਾਂ ਦਾ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਫਤਿਹ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਅਗਰ ਉਹ ਕੋਈ ਐਸਾ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰਾਂ ਦੇ ਔਰ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਵੀ ਹਿੱਤੇ 'ਚ ਰੱਖ ਕੇ ਬਣਾਇਆ ਜਾਏ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹੈਜੀਟੇਸ਼ਨ ਦੁਬਾਰਾ ਕਦੀ ਹੋਵੇ ਹੀ ਨਾ ਕਾਨੂੰਨ ਅਜੇ ਹੁਣ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਹੋਣ ਹਾਲਾਂਕਿ ਸਰਕਾਰਾਂ ਇੰਨੀਆਂ ਕੁਰਸੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੰਕਾਰ ਆ ਬੜਾ ਮਾੜਾ ਹੁੰਦਾ ਪਰ ਜੇ ਰਾਜ ਹੋਵੇ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਵਰਗਾ ਜਿਹਦੇ ਰਾਜ ਕੋਈ ਦੁਖੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਹ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ ਤਾਂ ਜਿੰਨੇ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਏ ਆ ਸਾਚਕੋ ਜਨਮ ਹੀ ਆਏ ਆ ਅਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਸਦਾ ਹੀ ਸਿਰ ਤਲੀ 'ਤੇ ਧੜੇ ਆ ਇਹ ਪੰਥ ਕਲਗੀਆਂ ਵਾਲੇ ਦਾ ਨਾ ਹਰਿਆ ਇਹ ਨਾ ਹਾਰੇਗਾ ਵੇਖੋ ਮਾਹੌਲ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਉੱਧਰ ਪਟਾਕੇ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਚਲਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਵਾ ਦਿਓ ਜੀ
पालकी साहब तुर पई है जी इतों टोल प्लाजा तो संगत ने दर्शन कर लेने हुण पंजाब वल नूं अगे नूं करनाल अज दा पड़ा होएगा। अज दी रात जिहड़ी आ उह पालकी साहब जिहड़ी आ करनाल रुकेगी और कल नूं जिहड़ा अगे जाया जाएगा। बहुत उत्साह संगत दे विच उह दर्शन करके सच्चे पातशाह दे निहंग सिंघां दे शस्त्रां वस्त्रां दे। हुण पालकी साहब निकल गई आ जी, अगे थोड़ा दिखा दिओ जी पूरा काफला लगातार सिंघू कुंडली बार्डर दी स्टेज ते डटे रहण वाले जिहड़े सज्जन आ जिहड़े भैण भाई आ जिहड़ियां टीमां हैगियां ਉਹ ਇਹਦੇ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਪਾਲਕੀ ਸਾਹਿਬ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਫੌਜਾਂ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਜਕਾਰੇ ਗਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਬੋਲੇ ਸੋਨਾਲ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਾਂ ਜਕਾਰੇ ਗਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਆ। ਨੌਜਵਾਨ ਖੁਦ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਸਾਂਭਦੇ ਆ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਬਾਰਡਰਾਂ ਦੇ ਡਟੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਵਲੰਟੀਅਰ ਵੀਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਸੇਵਾਵਾਂ ਸਾਂਭ ਰਹੇ ਆ, ਕੇਸਰੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਝੂਲ ਰਹੇ ਆ। ਇਹ ਮਾਹੌਲ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਪਲ ਜਿਹੜੇ ਆ ਇਹ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਸਮਾਂ ਜੀ, ਤਾਂ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਸੰਗਤ ਨਾਲ ਵਹੀਕਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੀ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਈ ਕੁਛ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰਾਸ਼ਨ ਰਸਤਾ ਬਸਤਾ ਰੱਖੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਜੀ। ਇਹ ਆ ਜੀ ਮਾਹੌਲ ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਕਰਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਰੁਕਣਾ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਰੁਕੇਗਾ, ਪਰਸੋਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ, 15 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਸੱਚਖੰਡ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਕੇ ਇਹ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸਮਾਪਤੀ ਹੋਣੀ ਆ। ਦਿੱਲੀ ਫਤਿਹ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਖਿਤਾਬ ਆ ਉਹ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਟ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਫਤਿਹ ਹੋਈ ਆ ਉਹ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੇਠ ਹੋਈ ਆ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ ਮਾਹੌਲ, ਸੰਗਤਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਜੀ, ਪਾਲਕੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ। ਦੇਖੋ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ, ਨਿਹੰਗ ਉੱਪਰ ਨਗਾਰਾ ਦੇਖੋ, ਨਗਾਰਾ ਇੱਧਰ ਉਹ ਟਰੱਕ 'ਤੇ ਨਗਾਰਾ ਵਜਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਉਹ ਨਗਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਲਾਲ ਕਿਲ੍ਹੇ 'ਚ 26 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਸੀਗੇ, ਉਹੀ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਆ ਜਿਹੜਾ 26 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਲਾਲ ਕਿਲ੍ਹੇ 'ਚ ਅਕਾਲ ਕਰਕੇ ਆਏ ਸੀਗੇ। ਨਗਾਰਾ ਵਜਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਦਿੱਲੀ ਫਤਿਹ ਕਰਕੇ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਫੌਜਾਂ ਦੇਸ਼ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਚੱਲੀਆਂ ਨੇ। ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਫੌਜਾਂ ਦਿੱਲੀ ਫਤਿਹ ਕਰਕੇ ਦੇਸ਼ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਬਹੁਤ ਕਮਾਲ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਆ, ਬਹੁਤਾ ਹੀ ਕਮਾਲ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਆ ਜੀ ਇਹ ਤਾਂ। ਬੋਲੇ ਸੋਹਣੇ ਹਾਲ ਦੇ ਜਕਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਨੌਜਵਾਨ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਾਫਲਾ ਹੈਗਾ ਉਹਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਹੁਣ ਕੱਢਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਕਰਨਾਲ ਰੁਕੇਗਾ। ਅੱਜ ਕਰਨਾਲ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਅੱਗੇ 15 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੀ ਸਮਾਪਤੀ ਹੋਣੀ ਆ, ਮਗਰ ਬਹੁਤ ਲੰਬਾ ਕਾਫਲਾ, ਮਗਰ ਟਰਾਲੀਆਂ ਔਰ ਟਰੈਕਟਰ ਗੱਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਸ ਕਾਫਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੋਂ ਉਹ ਕੱਢਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਕਿ ਕਾਫਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਵਿਖੇ ਵਿਛੜ ਨਾ ਜਾਵੇ। ਬਹੁਤ ਲੰਬਾ ਕਾਫਲਾ ਹੈਗਾ, ਕਈ ਘੰਟੇ ਦਾ ਜਾਮ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪੂਰਾ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕਾਫਲੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਗੇ ਆਪਣੇ ਟਿਕਾਣੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਹੁੰਚਣਾ। ਬਹੁਤ ਉਤਸ਼ਾਹ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਉਹ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਫੌਜਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੈ, ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਦੇ ਬੋਲ ਬਾਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੈ, ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਦੇ ਸ਼ਸਤਰਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆ, ਟਰਾਲੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਫਲੈਕਸ ਜਿਹੜੇ ਆ, ਟਰਾਲੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ, ਯੋਧਿਆਂ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ, ਇਹ ਝਲਕਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਤਿਹਾਸਕ ਨੇ, ਇਹ ਝਲਕਾਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਪਲ ਜਿਹੜਾ ਆ ਇਹ ਇਤਿਹਾਸ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਉਹ ਸਿਰਜਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਇਤਿਹਾਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰਚਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ਾ ਪਾਣੀਪਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਹੌਲ ਆ ਉਹ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਵਕਤ KTV ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਇਓ, KTV ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਹ ਮਾਹੌਲ, ਇਤਿਹਾਸਕ ਸਮਾਂ ਗਿਆ। ਰੋਜ਼ੀਆ ਵਿਖਾਓ, ਟਰੈਕਟਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੀਤ ਵੱਜਦੇ, ਨੀਲੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਕੇਸਰੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਝੂਲ ਰਹੇ ਆ। ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਹੌਲ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪਾਣੀਪਤ ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਈਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ। ਔਰ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਅਜਿਹੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਰਾਉਣੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾਉਣਾ ਆ। ਇਹ ਤਸਵੀਰ ਵੇਖੋ ਪਹਿਲਾਂ, 26 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਗੋਲੀ ਨਾਲ ਸਿੱਧੇ ਮੱਥੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਨਵਰੀਤ ਸਿੰਘ ਹੁੰਦਲ, ਨੌਜਵਾਨ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਯੂਨੀਅਨ ਸ਼ਹੀਦਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਤਸਵੀਰ ਲਾਈ ਗਈ ਆ। ਗੱਡੀ 'ਚ ਬੈਠੇ ਆ ਬਾਪੂ ਹਰਦੀਪ ਸਿੰਘ, ਡੇਵਿਡ ਬਾ ਸਿੱਖ ਆਗੂ ਵੀ ਆ, ਨਵਰੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ 'ਚੋਂ ਦਾਦਾ ਜੀ ਆ। ਬਾਪੂ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਦਿੱਲੀ ਜਿੱਤ ਕੇ ਮਾਰਚ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ? ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਤਪ ਹੋਇਆ, ਐਫਰਟਸ ਲੱਗੇ, ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਹੋਈਆਂ, ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੇ ਉਹ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋ ਜਾਣ ਤਾਂ ਫਿਰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਘਰਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਿਸੇ ਕਿਨਾਰੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ।
पर संघर्ष जितया गया, इसलिए हुण इस ये तसली है मन नूं कि संघर्ष की शहादत जिहड़ियां उह प्रवान होईआं ने। बापू जी जिथे चले हैं जिदा वीर नवरीत की फोटो लगी है, नवरीत सिंह की शहीद हुई, 725 के लगभग होर शहीदियां हुई, दो नौजवान जोड़े अज आ हादसा होया उन्होंने जान चली गई आ, वह बहुत दुखदाई है। तो ये परिवारों कि घाटा पाया, तो भारतीय हुकूमत इनकी जिम्मेवार आ? बिल्कुल जी, होर कौन जिम्मेवार है भारतीय हुकूमत तो बगैर? जी वो ना ये कानून लिया, ना अंदोलन शुरू हों, ना लोग जाते, ना ये हादसे होंगे। वैसे तो जिंदगी मौत उपर वाले दे हाथ किसनों की मिलना है, पर फिर भी एक गिला तो होंदा ही है ना भी वजह बनी ये, जे वजह ना बनती शायद एवं ना होंदा। ये गल हैगी। बापू जी ये जरा फौजा जा रही ने निहंग सिंह वेख के हरियाणे वाले च बड़ा ही कमाल का जोश है, वो कहते सू 12 घंटे हो गए खलोत्या, मैं हैरान हो गया। 10-10, 12-12 घंटे कहते असी सवेर के खलोते हुए हैं, पहला तैयारी की लंगर प्रशादा ब्रैड पकौड़े संगत वास्ते, हुण सच्चे पातशाह के दर्शन किए, बड़ी तांग आ। तो ये पंजाब की हरियाणे की एकता, सिखा की साझी वालता, ये संघर्ष के नाल बड़े कोने कोने तक लोगों के दिलों के बिच जाके बह जानी है। नहीं, ये सब तो वड्डी प्राप्ति है इस मोर्चे की जे असी कहीए, तो क्योंकि हरियाणे वाले ने जिस तरह पंजाब नूं सिखां नूं कलावे विच लिया, माण दिता, उन्हूं वड्डा भरा किया, और उहदे नाल खड़े रहे, डटे रहे, और अज जदों असीं वापस जा रहे हैं तो फिर भी अज सारा हरियाणा सड़कां ते आ, इहदा मतलब है भी सांझां कितें बहुत गूढ़ियां होईआं ने, और आने वाले समय च जिहड़ियां होर गूढ़ियां होणगीआं, रिश्तियां विच बदलनियां चाहीदियां। मेरा मन है कि ये सांझां जड़ियाँ है ये अगे जा के साडे रिश्तियां विच भी बदलनी है। शाम साहब के दर्शन करा दिओ, इतों नगर कीर्तन निकल रहा सी, बापू जी नाल जिहड़ी आ गलबात वह भी जारी रखनी आ। नगर कीर्तन आया, बापू जी जिहड़े आ उह नगर कीर्तन दे विच शामिल होए हुए आ, शहीदां दे परिवार जिहड़े आ बहुत सत्कारयोग हुंदे आ, शहीद हुंदा जिहड़ा अगवाई करे कौम दी, शहीदां दे परिवार आ। तां बापू जी मैं ये पुछदा सी, जिद्दां हुण इत्थों चले आ, तां ये मनोहर लाल खट्टर आंदा सी भी हरियाणे दे तां 5-7 लोग ही आ, कुछ भी नहीं गए, नाल ही हैणगे, ते मैं इत्थे आ के वेख्या उन्हां दा पंजाब च नहीं माहौल कमाल दा जिन्ना इत्थे होया पिया। कईआं दे भुलेखे लै जाणे ना हुण इस अंदोलन ने, कईआं दे भुलेखे लाए ने, कईआं ने जिहड़े नैरेटिव बनाए सी उह नैरेटिव टुट्टे ने, बहुत कुछ होया, बहुत कुछ दित्ता इस मोर्चे ने इक, क्योंकि साडा ते इतिहास है, सानूं सस्ता कदी कुछ नहीं मिलदा, सानूं बहुत कीमत तारनी पैंदी आ। चलो असीं कीमत तारी, हासिल होया, और मैं समझदा कि बहुत कुछ बदलेगा आने वाले समय, देश की सियासत बदल सकती सी जे मोर्चा की अगवाई कर रहे लोग उसको होर ब्रॉड कर दे, दायरे खुले कर दे, और लोगों को कलावे च लेंदे, लोगों दी मुश्किलों भी नाल जोड़ दे, जिवें मजदूरों वाला बिल सी जे वो नाल जोड़िया हुंदा, ते अज जिथे साढ़े 3 बिल वापस। एक मैं होर पुछना चाहना, जिस तरह के किसान संघर्ष जो चलिया तो सिखा ने तो पहले दिनों ही लैके बड़ा कमाल का योगदान पाया, जी लीडरशिप सी भी वो कई बार ना मतलब घुंड जहा कढ के सिखा के खिलाफ बयान देती रही आ, मन साडा भी दुखिया, सिखा का दुख, सिखा वास्ते निशाना साहब तो परे की आ, पंथ तो परे की आ, वो गल्लां बातें करते रहे, पर पंथ ने ना कौड़ा घुट भर लिया, तो उन्हों का भुलेखा निकल गया भी जो ये संघर्ष की समाप्ति गुरु नानक पातशाह के प्रकाश दिहाड़े दिन होनी, और आखिरी मंगा जिहड़ियां गुरु तेग बहादुर पातशाह के दिहाड़े दिन मनिया जाणियां, हालांकि अखीर तो स्टेज तो कहता पंथ की जय जयकार आ, ये उन्होंने भी उन्होंने भी सबक मिलेगा भी ये पंथ बड़ा कमाल का। देखो जदों हुण वो स्टेज तो बोल रहा सी ना, मैं वेख रहा सी केसरी अपने सरोपे गलों में पाए हुए ने, और दोवें बन्ने केसरी निशान साहब झूलते हैं, मैनू मैं वेख रहा भी किवें गिरगिट वांग रंग बदलते हैं लोग, क्योंकि कल तक जिन्हों केसरी रंग और निशान साहब जड़े वो उन्होंने अखों में रड़कते सी, ते अज उस केसरी निशान साहब के थले खड़े होना भोरिया भी शर्मिंदगी नहीं सी उन्होंने चेहर के उत्ते, मैं वेख रहा सीगा। पर जिहड़ा जिहड़ा मैं दूजे एंगल नाल वेख रहा सीगा, चेहरियां से खुशी भी है नहीं सी उन्होंने, एक तरह नाल जिवें कोई बन के बद्दा रुद्दा खिला रहा हुंदा ना, बॉडी लैंग्वेज उन्हां दी, उन्हां दा बॉडी लैंग्वेज उन्हां दा लफ्ज़ां दा साथ नहीं सी दिंदी, पर वह खड़े सीगे एक मजबूरी विच, क्योंकि उन्हां नूं लगदा सीगा भी जे असीं अज खड़े ना होए तो लोग सानूं की कहणगे, इसलिए मैं समझदा भी महाराज ने संघर्ष की फतेह हो गई। इतिहास भी बहुत सारे जिहड़े ओह शासक रहे आ जां कोई मोढ़ी रहे लीडर टाइप बंदे, उन्होंने बड़ी बार पंथ की जी पिट छुरा मारिया, पर निंदकों के मूँह काले हो, अखीर पंथ की चढ़ती गला होंगी है, ये होंगी रहनी आ। तो लोगों को किन्ना जागरूक होने की लोड़ है, नौजवानों को जागरूक होने की लोड़ है, भी कहूँ पछाण लीए बंदे भी कि मन होर मुख होर से कंडे कच्चा सच्चे पातशाह की बाणी भी आती है। देखो असी एक जंग जीती है,
ते दूजी जंग साढ़े दरवाजे से खड़ी है 2022 वाली। असी दिल्ली जित के जे पंजाब हार गए तो उस जित का कोई मायने नहीं रह जाने। असी दिल्ली जीती, असी हुण पंजाब जितना है। तो मेरी लोगों को अपील है कि आप हुण रिवायती पार्टियां वालियां दे मूंह वल भी नहीं वेखना, तो इस लीडरशिप ने भी सानू कोई राह नहीं दिता, इसलिए अपने राह आप बनाइए, पंजाब नू आजाद कराइए। जिवें असी दिल्लियों जित के आए हाँ इवें असी पंजाब जीतीए। बापू हरदीप सिंह जी डिबडबा शहीद नवरीत सिंह दे बापू जी आ जिन्होंने जवान पुत ये संघर्ष की झोली पाया। ये संघर्ष कोई गल्लां बातां नाल नहीं जितया गया। 725 शहादत हुई, दो ते अज ही हुई। मुक्तसर साहब के आसा पुटर के नौजवान से साडा इलाका आ, दो शहादत अज हुई। ये आ जाओ तुहानू हुण थोड़ा जिहा माहौल दिखा दिंदे आ। बॉर्डर से माफ करना जिहड़ा पानीपत टोल प्लाजा से लंबे काफले किसानां दे जिहड़े वह पिछों आ रहे हैं। ट्रैफिक भी बहुत ज़्यादा हैगा क्योंकि ट्रैफिक जिहड़ा हैगा वह आम जिहड़ियां वह गड्डियां निकलनियां और किसानां दे काफले निकलने उहदी वजह करके कई कई घंटियां बद्दी जिहड़ा ट्रैफिक हैगा वह प्रभावित रहेगा क्योंकि किसान संघर्ष का चलना, किसान काफले का चलना वह बड़ा न्यारा है। ट्रालियां दे विच कितना वड्डा वड्डा मणा मोई समान लद्दिया होया निहंग सिंघां दीआं फौजां ने बहुत कुछ आ। तां किसान संघर्ष का जिहड़ा कि वापसी का फतेह मार्च निकल रहा, यह कुछ होर नहीं, फतेह मार्च इस वक्त तुसीं पानीपत टोल प्लाजा तो वेख रहे हो। ये हरियाणे वाले जिहड़े लोग आ, हरियाणे के सिख आ जिहड़े वह हैगे आ, आ देखो गड्डियां सजाइया, फुल लाए हुए आ, दिल्ली फतेह करके आया, कोई छोटी मोटी गल नहीं गी, दिल्ली जित के आए हुए आ।